हेलो फ्रेंड्स, टेक्निकल क्लास यूट्यूब चैनल में आपको स्वागत है। आज हम लोग फीटर टर्नर मशीनिस्ट के बारे में डिस्कशन करने जा रहे हैं। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि फीटर टर्नर मशीनिस्ट में कुछ टॉपिक हो चुका है। आपको आज हीट ट्रीटमेंट के बारे में डिस्कशन करने जा रहे हैं, लेकिन सबसे बहुत एक खुशखबरी निकल कर आ रही है। डीएमआरसी के वैकेंसी आ चुका है और डीएमआरसी में आपको इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और फीटर ट्रेड से आपको वैकेंसी आई है। उसके बारे में बाद में हम लोग डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले आज हम लोग हीट ट्रीटमेंट के बारे में डिस्कशन करेंगे। हीट ट्रीटमेंट क्या है, हीट ट्रीटमेंट क्यों करते हैं, हीट ट्रीटमेंट की आवश्यकता क्यों पड़ा, और उसके बाद हीट ट्रीटमेंट में आपको कौन कौन से प्रोसेस अपनाया जाता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हीट ट्रीटमेंट कभी भी पढ़िएगा क्लास में तो आपको मेटल पढ़ने के बाद ही पढ़िएगा। मेटल टॉपिक अगर आप पूरी तरह से समझ लिए तब उसके बाद हीट ट्रीटमेंट के बारे में पढ़ेंगे। हीट ट्रीटमेंट एक प्रकार का ऐसी विधि या सिस्टम है जिसके द्वारा ठोस अवस्था में ही धातुओं के यांत्रिक गुणों को चेंज किया जाता है। याद रखिएगा, इसके द्वारा मैकेनिकल स्ट्रक्चर को, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज को चेंज किया जाता है। एक बात और मैं आपको बता दूं कि हम जब मेटल पढ़ा रहे थे उस समय मैं आपको बताए थे कि मेटल का 3 प्रॉपर्टीज होता है। एक आपको फिजिकल प्रॉपर्टीज होता है, एक मैकेनिकल प्रॉपर्टीज होता है और एक केमिकल प्रॉपर्टीज होता है। तो फिजिकल प्रॉपर्टी जो होता है अस्थायी प्रॉपर्टीज होता है, अर्थात परमानेंट प्रॉपर्टीज होता है। और उसके बाद अगर मैकेनिकल प्रॉपर्टीज की बात करें तो मैकेनिकल प्रॉपर्टी जो होता है वह आपको टेम्पोररी प्रॉपर्टीज होता है, अर्थात अस्थायी प्रॉपर्टीज होता है। इसको घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, इसको चेंज आवश्यकता अनुसार कर सकते हैं। चलिए देखते हैं हीट ट्रीटमेंट के बारे में, हीट ट्रीटमेंट क्या है और हीट ट्रीटमेंट के बारे में क्या क्या टॉपिक, कैसे कैसे आपको क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले यहां से यही क्वेश्चन आपको आएंगे। ऊष्मा उपचार एक ऐसी विधि है जिसके द्वारा ठोस अवस्था में ही, याद रखिएगा, जिसके द्वारा ठोस अवस्था में ही धातु को गर्म और ठंडा करके उसकी अंदरूनी बनावट अर्थात इंटरनल स्ट्रक्चर को बदलकर उसके यांत्रिक गुणों को आवश्यकता अनुसार बदला जा सकता है। इसी को ऊष्मा उपचार कहते हैं। पहले भी हम बताए थे कि अगर क्वेश्चन आ जाए कि हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस अपनाया जाता है, ऑप्शन ठोस अवस्था में, द्रव अवस्था में, गैस अवस्था में, उपरोक्त सभी, तो क्या होगा आंसर ठोस अवस्था में। दूसरा क्वेश्चन पूछ सकता है कि हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस द्वारा निम्न में से कौन से प्रॉपर्टीज को चेंज किया जाता है। ऑप्शन आएगा भौतिक गुण, यांत्रिक गुण, रासायनिक गुण, उपरोक्त सभी, तो क्या होगा यांत्रिक गुण को चेंज किया जाता है, आवश्यकता अनुसार चेंज किया जा सकता है। और याद रखिए इसके इंटरनल स्ट्रक्चर को चेंज किया जाता है, एक्सटर्नल स्ट्रक्चर पर प्रभाव नहीं पड़ता है। अब उसके बाद हीट ट्रीटमेंट हम किस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए करते हैं, हीट ट्रीटमेंट के द्वारा हमें क्या क्या प्राप्त होता है, या हीट ट्रीटमेंट के द्वारा क्या क्या आप चेंज कर सकते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं, धातुओं की हार्डनेस अर्थात कठोरता बढ़ाने के लिए हीट ट्रीटमेंट करते हैं। हार्डनिंग एक प्रोसेस है और हार्डनिंग जो प्रोसेस है वह हीट ट्रीटमेंट का प्रोसेस है। और आपको हार्डनिंग द्वारा किसी भी जॉब को अगर कम हार्ड है तो अधिक हार्ड करेंगे। तो हार्डनिंग की आवश्यकता क्यों पड़ा, तो कोई भी जॉब को कटिंग योग्य बनाने के लिए हार्ड किया जाता है। किसी भी जॉब कम घिस, जैसे स्लाइडिंग जहां पार्ट होती है तो वहां जॉब घिस जाता है, तो घिसावट को कम करने के लिए आपको हार्डनिंग किया जाए। जैसे रेलवे पटरी में आपको घिसावट को कम करने के लिए आपको हार्डनिंग किया जाता है। अब उसके बाद मैं बता दूं आपको, जैसे कोई भी जॉब को या टूल्स को कटिंग योग्य बनाने के लिए भी हार्डनिंग किया जाता है। अब मशीनेबिलिटी यानी कि मशीनिंग गुण बढ़ाने के लिए आपको हीट ट्रीटमेंट किया जाता है। धातुओं को मुलायम करने के लिए, मुलायम मतलब सॉफ्ट बनाने के लिए आपको हीट ट्रीटमेंट किया जाता है। और सॉफ्ट बनाने के लिए कौन सा प्रोसेस अपनाया जाता है, एनीलिंग अपनाया जाता है। वांछित यांत्रिक गुणों को, वांछित मतलब आवश्यकता अनुसार, उसे हार्ड करना है, सॉफ्ट करना है, ग्रेन साइज फाइन करना है, कौन से आपको विधि का आवश्यकता अनुसार आपको इसको बदला जाए। आंतरिक तनाव, इंटरनल टेंशन को भी इसके द्वारा आपको परिवर्तन किया जाता है। यह हीट ट्रीटमेंट का आपको क्या था, उद्देश्य की प्राप्ति हेतु हीट ट्रीटमेंट का उद्देश्य था।
अब उसके बाद हम लोग स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ेंगे। स्टील के प्रमुख स्ट्रक्चर, ऐसे स्टील के तो बहुत सारे स्ट्रक्चर होते हैं, लेकिन स्टील के बारे में जो प्रमुख स्ट्रक्चर है उस स्ट्रक्चर के बारे में हम लोग आज डिस्कशन करने जा रहे हैं। उसमें क्या है, सबसे पहले फेराइट क्वेश्चन आता है, बहुत ज़्यादा आता है। फेराइट के बाद सीमेंटाइट से भी क्वेश्चन आता है, पियरलाइट से क्वेश्चन आता है। यह तीनों बीबीआई है, ये दोनों से कम क्वेश्चन आते हैं। अब एक एक करके हम लोग पढ़ेंगे कि फेराइट क्या है, सीमेंटाइट क्या है, ऑस्टेनाइट क्या है और मॉर्टेनसाइट क्या है, एक एक करके बारे में डिस्कशन करेंगे। तो देखते हैं सबसे पहले फेराइट क्या है। फेराइट के बारे में आप लोग जानते भी हैं, फेराइट है क्या। अब फेराइट के बारे में डिस्कशन करेंगे। किसके बारे में? फेराइट के बारे में डिस्कशन करेंगे। यह लोहा का सबसे शुद्ध स्ट्रक्चर है। लोहा का सबसे क्वेश्चन आता है, निम्न में से स्टील का या लोहा का सबसे शुद्ध स्ट्रक्चर कौन है? ऑप्शन आएगा फेराइट, सीमेंटाइट, पियरलाइट, ऑस्टेनाइट। तो क्या होगा? फेराइट आपको सबसे शुद्ध स्ट्रक्चर होता है। अब उसके बाद इसमें सॉफ्ट एंड डक्टिलिटी या डक्टाइल का गुण होता है। सॉफ्ट यानी कि मुलायम होता है यह, और इसमें डक्टिलिटी अर्थात तन्यता का गुण होता है। इसमें कार्बन की मात्रा बहुत कम होता है, अर्थात कितना होता है? 0.008% से लेकर 0.025% तक होता है। ठीक है, इसमें कार्बन की मात्रा। इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ कितना होता है? इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ 2800 kg प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। यह था आपका फेराइट। उसके बाद देखते हैं सीमेंटाइट। फेराइट से एक क्वेश्चन जरूर आता है, याद रखिएगा, सबसे शुद्ध स्ट्रक्चर कौन है? फेराइट। एक क्वेश्चन आया हुआ है। ठीक है, अब उसके बाद हम लोग सीमेंटाइट के बारे में पढ़ेंगे। तो कह रहा है कि लोहा और कार्बन का रासायनिक मिश्रण क्या कहलाता है? आयरन कार्बाइड। क्वेश्चन में दे देगा लोहा और कार्बन का रासायनिक मिश्रण कहलाता है। ऑप्शन फेराइट, सीमेंटाइट, पियरलाइट, ऑस्टेनाइट। तो क्या होगा? सीमेंटाइट। अब आयरन कार्बाइड को ही सीमेंटाइट कहा जाता है। आयरन कार्बाइड को ही सीमेंटाइट कहा जाता है। आयरन कार्बाइड का रासायनिक सूत्र क्या होता है? Fe3C होता है। यह शुद्ध आयरन और फेराइट का मिश्रण होता है। सीमेंटाइट क्या होता है? शुद्ध आयरन और फेराइट का मिश्रण होता है। यह सबसे हार्ड स्ट्रक्चर है। ये क्वेश्चन पूछता है, कैसे पूछेगा? जैसे स्टील का सबसे हार्ड स्ट्रक्चर कौन होता है? ऑप्शन दे देगा फेराइट, सीमेंटाइट, ऑस्टेनाइट, पियरलाइट। तो सीमेंटाइट सबसे हार्ड स्ट्रक्चर होता है। अब कोई भी जॉब अगर हार्ड है तो यही स्ट्रक्चर उस जॉब में पाया जाता है। जैसे अगर कह सकते हैं कास्ट आयरन हार्ड होता है तो कास्ट आयरन में सीमेंटाइट स्ट्रक्चर ही पाया जाता है। चलिए आगे देखते हैं। आयरन में कठोरता इसी के कारण होता है। अगर आयरन में कठोरता होता है तो इसी के कारण होता है। यह कठोर और भंगुर होता है। पहले ही हम बताए थे, जो जॉब जितना हार्ड होगा वह उतना ही कठोर होगा। सॉरी, जो जॉब जितना हार्ड होगा उतना ही भंगुर होगा। अर्थात हार्डनेस और भंगुरता एक दूसरे के समानुपाती होता है। अर्थात कह सकते हैं हार्डनेस का गुण बढ़ेगा तो भंगुरता का भी गुण बढ़ेगा। अब उसके बाद कह रहा है कि इसमें कार्बन की मात्रा 0.8% से क्या होता है? अधिक होता है। ठीक है, इसका टेंसाइल स्ट्रेंथ 350 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। यह आपको सीमेंटाइट के बारे में पढ़ रहे थे। सीमेंटाइट के बाद हम लोग पियरलाइट के बारे में चलेंगे। पियरलाइट क्या होता है? अब पियरलाइट से किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैं आपको बताता हूँ। यह है आपका पियरलाइट। यह क्या है? पियरलाइट है। अब पियरलाइट से क्वेश्चन किस तरह से आते हैं? तो क्वेश्चन पूछता है पियरलाइट मिश्रण होता है। ऑप्शन में दे देगा 60% फेराइट और 20% सीमेंटाइट, ऐसे करके 4 ऑप्शन दे देगा। तो याद रखिएगा यह 88% फेराइट और 12% सीमेंटाइट। यह बीबीए क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ है। उसमें इसमें कार्बन की मात्रा 0.8% होता है। यह भी क्वेश्चन आया हुआ है। यह सबसे मजबूत स्ट्रक्चर, अगर पियरलाइट से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछता है सबसे मजबूत स्ट्रक्चर होला। सबसे शुद्ध स्ट्रक्चर फेराइट,
सबसे हार्ड स्ट्रक्चर सीमेंटाइट और सबसे मजबूत स्ट्रक्चर पियरलाइट। हार्ड मतलब यह नहीं होता है कि वह मजबूत होगा, जो जितना हार्ड होता है वह कमजोर होता है, क्योंकि हार्डनेस के कारण भंगुरता बढ़ता है। जिस जॉब में भंगुरता आ जाए वह जॉब कमजोर हो जाता है। अर्थात पियरलाइट सबसे मजबूत स्ट्रक्चर होता है। यह गुण माइल्ड स्टील और कार्बन स्टील में पाया जाता है। यह था आपका पियरलाइट। पियरलाइट के बाद अब हम लोग को क्या पढ़ेंगे, उसके बाद देखिए ऑस्टेनाइट। ऑस्टेनाइट से भी क्वेश्चन आते हैं। कैसे आते हैं देखिए, कह रहे यह कार्बन का गामा लोहे में ठोस विलयन होता है। यह आपको डिप्लोमा लेवल के क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आता है। ऑस्टेनाइट स्ट्रक्चर को प्राप्त करने के लिए स्टील को अपर क्रिटिकल तापमान पर गर्म किया जाता है। अपर क्रिटिकल जैसे ही आया हम लोग अपर क्रिटिकल के बारे में पढ़ेंगे, आपको आगे पढ़ते हैं लो क्रिटिकल पॉइंट के बारे में पढ़ेंगे और क्रिटिकल रेंज के बारे में भी पढ़ेंगे। तो अपर क्रिटिकल क्या है उसके आगे पढ़ेंगे। यह क्या कर रहा है, स्टील का अंदरूनी बनावट पूरी तरह से परिवर्तन हो जाता है। स्टील का अंदरूनी बनावट जो होता है वह इसमें पूरी तरह से परिवर्तन हो जाता है, यह कठोर होता है। उसके बाद देखते हैं मोर्टेनसाइट। मोर्टेनसाइट से भी क्वेश्चन आता है, कम आते हैं। ठीक है, कौन से क्वेश्चन के जिक्र कर रहा है कि यह भी आयरन और कार्बन का मिश्रण है। यह भी आयरन और कार्बन का मिश्रण है। ऑस्टेनाइट स्ट्रक्चर वाले स्टील को तुरंत ठंडा करके नए स्ट्रक्चर में बदल जाता है, जिसमें मोर्टेनसाइट स्ट्रक्चर कहते हैं। कह ऑस्टेनाइट स्ट्रक्चर को अगर तुरंत आप ठंडा करिएगा ना तो वह मोर्टेनसाइट स्ट्रक्चर ग्रहण कर लेता है। यह बहुत ही कठोर और भंगुर होता है। यह था स्टील का विभिन्न स्ट्रक्चर के बारे में। अब हम लोग लो क्रिटिकल पॉइंट, अपर क्रिटिकल पॉइंट और उसके बाद क्रिटिकल रेंज के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले एक करके हम लोग जिक्र करते हैं। अब आइए लो क्रिटिकल पॉइंट। लो क्रिटिकल पॉइंट पदार्थ का वह तापमान बिंदु जिस तापमान बिंदु पर उसका स्ट्रक्चर परिवर्तन होना शुरू होता है, वह तापमान बिंदु उस पदार्थ का लो क्रिटिकल पॉइंट कहलाएगा। जैसे स्टील को जब हम गर्म करते हैं धीरे धीरे तो उसका तापमान वृद्धि होता है, और तापमान वृद्धि जैसे ही 723 डिग्री सेल्सियस पर जाता है तो क्या होता है, उसकी अंदरूनी बनावट में परिवर्तन आना शुरू हो जाता है, उसे लोअर क्रिटिकल पॉइंट कहते हैं। यही कह रहा है जब स्टील को गर्म किया जाता है तो उसमें तापमान में वृद्धि धीरे धीरे होती है, और तापमान 723 डिग्री सेल्सियस पर जैसे ही पहुंचता है, जिस तापमान पर स्टील की अंदरूनी बनावट में परिवर्तन आना शुरू हो जाता है, उसे लोअर क्रिटिकल पॉइंट कहते हैं। उस तापमान के बाद स्टील की अंदरूनी बनावट परिवर्तन आरंभ हो जाता है। इसका मान जो होता है 723 डिग्री। ऐसे मैं बता दूं, लोअर क्रिटिकल पॉइंट का मान 723 डिग्री नहीं होता है, स्टील का लोअर क्रिटिकल पॉइंट होता है 723 डिग्री सेल्सियस। लोअर क्रिटिकल पॉइंट किसी भी पदार्थ का वह तापमान बिंदु है जिस तापमान बिंदु पर उस पदार्थ का स्ट्रक्चर परिवर्तन होना शुरू होता है, वह तापमान बिंदु उस पदार्थ का लोअर क्रिटिकल पॉइंट कहलाता है। जैसे स्टील का लोअर क्रिटिकल पॉइंट 723 डिग्री सेल्सियस होता है। अब उसके बाद हम लोग अपर क्रिटिकल पॉइंट के बारे में पढ़ेंगे। तो अपर क्रिटिकल पॉइंट के बारे में मैं बता दूं, अपर क्रिटिकल पॉइंट वह तापमान बिंदु होता है जिस तापमान बिंदु पर स्ट्रक्चर परिवर्तन होना बंद हो जाता है। पदार्थ का वह तापमान बिंदु जिस तापमान बिंदु पर स्ट्रक्चर परिवर्तन होना बंद हो जाता है, वह तापमान बिंदु उस पदार्थ का अपर क्रिटिकल टेम्परेचर कहलाता है। और अपर क्रिटिकल टेम्परेचर का मान कार्बन की मात्रा पर डिपेंड करता है, वह कार्बन की मात्रा पर डिपेंड करता है। जैसे देखते हैं इसके बारे में, कह रहा है स्टील को लोअर क्रिटिकल पॉइंट से ऊपर यानी कि ऊपर 30 से 50 डिग्री सेल्सियस जब गर्म करते हैं तो अंदरूनी बनावट परिवर्तन बंद हो जाता है, अर्थात कह सकते हैं स्ट्रक्चर परिवर्तन पूर्ण रूप से हो जाता है। स्ट्रक्चर पर उस तापमान को अपर क्रिटिकल पॉइंट कहते हैं। इसका मान
कार्बन की मात्रा पर निर्भर करता है। ये क्वेश्चन आया हुआ है कि अपर क्रिटिकल पॉइंट का मान किस पर निर्भर करता है, तो अपर क्रिटिकल पॉइंट का मान कार्बन की मात्रा पर निर्भर करता है। अब उसके बाद हम लोग क्रिटिकल रेंज के बारे में पढ़ेंगे। तो क्रिटिकल रेंज क्या है, लो क्रिटिकल टेम्परेचर और अपर क्रिटिकल टेम्परेचर के बीच के तापमान बिंदु को क्रिटिकल रेंज कहते हैं। ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन रेंज के भी नाम से जानते हैं, इसे ट्रांसफॉर्मेशन रेंज के भी नाम से जानते हैं। क्रिटिकल रेंज लो क्रिटिकल पॉइंट अपर क्रिटिकल पॉइंट के बीच के तापमान बिंदु को क्रिटिकल रेंज कहते हैं, इसे ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो भी कहते हैं। मैं एक बात आपको बता दूं, दिल्ली मेट्रो की वैकेंसी आ गई है। हम लोग 5 जनवरी से दिल्ली मेट्रो और यूपीपीसीएल का आपको स्पेशल बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं और उस स्पेशल बैच में आपको अलग अलग बैच स्टार्ट किया जा रहा है, जिसमें फिटर, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स का, आपको रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशन का आपको बैच स्टार्ट किया जाएगा स्पेशल डीएमआरसी के लिए। अगर आप लोग दूर के बाहर के भी रहने वाले हैं तो हॉस्टल फैसिलिटी भी दिया जाएगा स्पेशल, क्योंकि यह बहुत दिन के बाद मौका मिला है। आइए, हाथ से जाना नहीं चाहिए। लेकिन जो लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। ओके, बाय बाय।